वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करता हूँ कैसे होंगे आप सब लोग। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कि ये हमारा एक मोबाइल है रियलमी का Realme C1। ये हमारा जो है चार्ज नहीं करता, मतलब चार्ज करता है लेकिन ये बहुत मुश्किल से कनेक्ट करना पड़ता है। आज हम इसका चार्जिंग जैक चेंज करेंगे। आज मैं आपको सिखाऊंगा इसका चार्जिंग जैक जो है वो कैसे चेंज होता है। सबसे पहले इसको हम खोल लेते हैं नाखून से। मैंने इसका सिम वगैरह पहले बार निकाल लिया था। ठीक है, इसका मैंने सिम पहले ही बाहर निकाल लिया था। ठीक है, इस तरीके से हो गया और इसमें चंद स्क्रू लगे हुए होते हैं। तो इसको हम खोल लेंगे। मोबाइल हमारा ऑन ही है, देख सकते हैं। ठीक है, मोबाइल हमारा ऑन है तो हम ऑन ही रहने देंगे। इस तरीके से आपने सारे स्क्रू खोल लेने हैं इसके। तो इस तरीके से सारे उसको खोलने के बाद इसके ऊपर ये प्लास्टिक का कवर है, इसको हमें निकालना है। पिस्टल ले लेते हैं। तो इस तरीके से इसको हम निकाल लेंगे। और ये हमारा एक चार्जिंग जैक का सर्किट है, तो हम सर्किट को निकालेंगे बाहर। सबसे पहले हम ये निकाल लेते हैं। और इस पर आपने देखना है जैक लगा हुआ होता है, जैक हम निकाल देंगे। ठीक है, ये हमारा डिस्कनेक्ट हो गया। और तो कुछ नहीं है, हमें देख लेना इसमें कोई स्क्रू वगैरह भी नहीं लगा हुआ। इसको इस तरीके से रिमूव कर लेंगे। ठीक है गाइस, बहुत प्यार प्यार से करना है क्योंकि बहुत नाजुक होता है ये। हमारा मोबाइल का काम हो गया खत्म इस वक्त। ये हमारा चार्जिंग जैक है, इसको हम जो है चेंज कर देंगे। देख सकते हैं आप इसकी हालत। ठीक है, बहुत बुरी कंडीशन है, आप देख सकते हैं। इसको हम चेंज कर लेंगे। इससे पहले हम देख लेंगे ये वाला जैक हमारे पास अवेलेबल है या नहीं। ये वाला जैक इसमें लग सकता है, लेकिन मैं इसका जैक रखा था, लाया तो शायद मुझे, तो देख लेता हूँ मैं। ये सेम ऐसा जैक तो नहीं, लेकिन ये जैक ही है जो हमारा लग सकता है इसमें, तो हम इसको लगा लेंगे। ठीक है गाइस, तो हमें इसको निकालने के लिए सबसे पहले जो है जैक रिमूव करना पड़ेगा। इसको रिमूव करने के लिए आपने
इसको इस तरीके से रखना है और हीट दोनों आपने याद करने के आगे पीछे किसी और चीज़ पे हीट ना पड़े, तो आपने इसकी ग्रेक कवर कर लेना सबसे पहले। तो गाइस इसको हम रिमूव करेंगे, सबसे पहले इसको हम टेप कर लेते हैं। तो हमारे वैसे तो गाइस इस पर जो एक स्पेशल टेप आता है इसके लिए, एल्युमिनियम का, जो इसको प्रोटेक्ट करता है, लेकिन अभी हमारे पास नहीं है तो हम इसी से काम चलाएंगे। ये गाइस इसको हम ऐसे रख के यहाँ पे जरा सा होल करेंगे टेप की मदद से। तो इस तरीके से हम होल्ड करेंगे और हम अपना होल्ड गन को ऑन करेंगे। ये गाइस अपना हॉट गन को ऑन करेंगे। ये इसका टेम्परेचर भी हम 6 पे रखे हैं इस वक्त। ठीक है, तो इसको इस तरीके से कैमरा का ब्लॉक, इसको इस तरीके से हम गर्म करेंगे गाइस। तो ये हमारा जो रिमूव हो जाएगा और फ्रीजर की मदद से हम इसको उठा देंगे। इस तरीके से गाइस इसको हम उठा लेंगे और इसको हटा देंगे। अब हमारा और लोड करने का काम हो गया खत्म। ये सर्किट है हमारा, इसको हम जो वापस यहाँ से हटा लेंगे। हमारा गाइस एक सोल्डर पेस्ट है। चक्कर है, इससे हम कुछ चक्कर के रिमूव करेंगे। पहले तो हम सोल्डिंग वायर लगा लें। इस पर हम थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे, उसको साफ कर लेंगे अच्छे से। और थिनर की मदद से हम इसको साफ कर लेंगे। तो ये हमारे पास थिनर है, इसको हम
सब डाल के और इसको हम वॉश कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, आप देख सकते हैं कि मैंने शक्कर की मदद से चारों होल इसको खोल लिए ताकि हमारा जो है 3 ब्रश में आ सके। और मैं सोच रहा हूँ कि इसके 2 पॉइंट और हैं, इसको भी क्यों ना खोल लिया जाए। ठीक है, इस तरीके से इसको हम खोल लेंगे। और मेरा ये वाला जैक भी लग सकता है और ये वाला भी लग सकता है, तो मैं देखता हूँ कौन सा बेहतर है। आई थिंक मुझे ये बेहतर लग रहा है, क्योंकि ये मेरा अपना मोबाइल है गाइस। अच्छा ही लगाएंगे, वैसे मैं किसी कस्टमर का मोबाइल का भी अच्छा ही लगाता हूँ। तो ये हमारा जैक है, चार्जिंग जैक। इसको हम चेक कर लेते हैं इस पर लगा के कि इस पर सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो ये इसको बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। ठीक है गाइस, तो ये इसके ऊपर बिल्कुल परफेक्ट आ रहा है। बस इसका ब्रेक हमने निकाला था, तो हमने देख लेना कि बिल्कुल इसकी इसी शेप में ही हो, वरना माइनस प्लस का फर्क आएगा तो ये चार्जिंग में करेगा और उल्टा आपका मोबाइल खराब कर देगा। तो ये आपने देख के लगाना बिल्कुल। तो भाई सबसे पहले इसके जो टांगे सोल्ड कर देनी है आपने सोल्डर से। ये सोल्ड हो गया। और थोड़ा सा पेस्ट लगा लेंगे यहाँ पे और जो इसको सोल्ड कर देंगे। लाइट चली गई इस वक्त, तो बहुत मुश्किल हो गया। ठीक है, ये हमने इसको सोल्ड कर दिया है। उम्मीद करता हूँ कि हमारा चार्जिंग बिल्कुल काम करेगा। लाइट आती है तो मैं आपको चेक कराता हूँ, बल्कि मैं यूपीएस से मैं आपको चेक करवा देता हूँ अभी। इसके आपने चारों तरफ सोल्ड कर लेंगे। अच्छे से आपने इसके चारों टांगे सोल्ड कर लेनी है गाइस, नहीं हमारा निकल जाएगा फिर तो मसला बनेगा बाद में। ठीक है गाइस, ये हमारा बिल्कुल ओके हो गया है। ये हमारा सारे पॉइंट इसके अलग अलग है। मैं असल में प्रोफेशनल हूँ तो इस वजह से है, लेकिन अगर आप करेंगे तो आपने ध्यान रखना है कि कोई भी लेग जो वो आपस में जॉइंट ना हो। सोल्डिंग करते हुए आपने ध्यान रखना है। ठीक है, ये खोल लिया। अब इसको हम एक बार जो है थिनर से वॉश कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, और अगर आपके पास हॉट गन हो तो आप जो है थिनर से वॉश करके हल्का हल्का इसको चारों तरफ जो हिट दे देना ताकि ये खुशक हो जाए। आपको शायद वाजे नजर आ रहा होगा तो मैं साफ कर दिया। तो पिन इसकी सारी अलग अलग है, अलग जा रहा है सारी पिन इसकी। ठीक है गाइस,
तो गाइस आप देख सकते हैं ये लग गया है, तो अब हम इसको जो फिट करते हैं वापस अपने बोर्ड में। ठीक है, तो गाइस इससे पहले मैं इसका एक रबर निकाल देता हूँ, वाटर। ये एक छोटा सा रबर है, अक्सर हम कहीं निकाल देते हैं, लेकिन इससे बहुत सारी चीज़ें आपकी प्रोटेक्ट रहती है, जैसे कि मोबाइल में डस्ट नहीं जाता और जो है पानी वगैरह से भी प्रोटेक्ट करता है। तो इसको आप जो है लगा लें वापस। ठीक है, इस तरीके से ये लग जाता है वापस। अक्सर मैकेनिक के आजाद जो वो इसको निकाल देते हैं, तो आपने वापस लगा लेना है, क्योंकि जगह आपने वापस बैठा लेना है इसकी चार्जिंग की, और लगा लेना है। हमारा मोबाइल तो ऑन ही था, आपने देखा था शायद गाइस। हम इसको अब चेक कर लेते हैं हमारा चार्जिंग कर रहा है नहीं कर रहा है। CPU से ये चार्जर है, तो हम इसको चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो इसको हम चेक कर लेंगे। अब इसको हमको जो है यहाँ पे हाथ रखने की, तो भी हमारा बंद नहीं है, तो हाथ रख के इसको लगाना है और निकालना है आराम से। गाइस देख सकते हैं अभी चार्जिंग कनेक्ट हो गया इसका। तो उम्मीद करता हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। देखिए यहाँ पे चार्जिंग लिखा हुआ है गाइस, चार्जिंग लिखा हुआ है इस पर, और ये चार्ज हो रहा है। ठीक है, मैं आपको एक बार रिमूव करके दिखाता हूँ। देखिए ये हट गया, चार्जिंग बैठ गई इसकी, और दोबारा आप देख सकते हैं चार्जिंग कनेक्ट। ठीक है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं चार्ज कर रहा है ये। ठीक है, इसको हम वापस बंद कर लेंगे। हमारा ये बिल्कुल यहाँ तक ओके। इसका स्पीकर है गाइस, इस तरीके से स्पीकर है, और ये बैटरी लगा होता है, इसका बोर्ड ऊपर लगा हुआ होता है। और कोई खराबी आएगी तो मैं इंशाल्लाह उस पर भी वीडियो बनाऊंगी, आपको दिखाऊंगा। अभी तो फिलहाल हमारा यही तक काम था, इसको हमें अच्छे से बैठा लेना है। ठीक है गाइस, भाई आपने उसको रख लेना नीचे, और यार पैसे इसके सारे उसको लगा देंगे, और आपने ये दोनों स्क्रू लाजमी लगाने। ये अगर कोई स्क्रू गुम भी हो जाए तो आपने ये दोनों स्क्रू लाजमी लगाना, क्योंकि ये हमारा जो है जैक को सपोर्ट कर रहा होता है, यानी कि प्रोटेक्ट कर रहा होता है। चार्जिंग हम कुछ बच्चे या जोर से लगा देते तो उखड़ जाता है, तो वो उखड़ेगा नहीं कभी। ये स्क्रू आपको ने लाजमी लगाने, ये दोनों स्क्रू जैक के पास वाले। ठीक है, इसको हल्के हाथ से टाइट करना गाइस। पता चला आपने जोर से टाइट किया तो ये स्लिप हो जाए, तो बस जहाँ तक जाए वहाँ पे आपने रुक जाना। ठीक है, तो सारा स्क्रू लग गया इसमें, और आपने जो है ध्यान देना है कि जो बटन होते हैं वॉल्यूम के और पावर के, वो आपने ध्यान से लगा लेना है। और इससे पहले मैं इसको साफ कर लेता हूँ, बहुत गंदा हो रहा है ये। फिर तीनों बटन हमने हटा दिया, उसको हम फिर साफ कर लेते हैं ब्रश से। खाली ब्रश लगाना है अपने गाइस, कोई थिनर वगैरह नहीं, वरना इसका कलर रिमूव हो जाएगा। ठीक है, आपने खोलना है तो इसको देख कैमरे पे भी आपने देख लेना कि डस्ट वगैरह तो नहीं है। अब इस पर लगा लेते हैं इसका बटन।
बटन भी बहुत गंदा हो रहा है, तो बटन को भी थोड़ा सा सीने से वॉश कर सकते हैं, बटन से सीने से वॉश कर सकते हैं। आपने ध्यान रखने का कि आपके हाथ से गिर के जो है गुम ना हो जाए, क्योंकि ये गुम हो गए तो फिर मिलता नहीं है, बहुत बहुत मुश्किल हो जाता है। ओह, ओह शिट। तो गाइस ये मिल गया, नीचे से गिर गया था। ठीक है, इस तरीके से आपने इसको लगा लेना है और बहुत ध्यान से, बहुत सावधानी से। ये वैसे आमतौर पे आपने ध्यान देना है, लेकिन ये बटन जो है निकलता नहीं है, फिक्स होता है। ठीक है गाइस, इसको आपने ध्यान से लगाना है बिल्कुल, इसको स्ट्रेट रख के दोनों बटन आपका निकलेंगे और आगे कहीं पीछे फंसे ना। ठीक है गाइस, इस तरीके से आपने बैठा के पहले आपने चारों कोने बैठा देंगे इसके प्यार से। ठीक है गाइस, उसके बाद आपने जो है साइड साइड से दबा के इसको बंद कर लेंगे। ठीक है, तो हम इसका सिम कार्ड वगैरह लगा लेते हैं। ठीक है, इसका हम सिम कार्ड वगैरह लगा लेते हैं इस तरीके से। और एक बार मैं और आपको चेक करा देता हूँ कि हमारा बिल्कुल ओके चार्जिंग कर रहा है। ठीक है गाइस, इसको मैंने बंद स्क्रीन रखा हुआ आपका, और ये दिखना, ये मैंने लगाऊंगा, ये स्क्रीन ऑन होगा। ठीक है गाइस, ये चार्ज कर रहा है। तो गाइस देखा आपने हमने किस तरीके से मोबाइल की चार्जिंग ऐप को चेंज किया है। इस तरीके से आप बहुत आसानी से चेंज कर सकते हैं। आपके पास एक कोड का होना जरूरी है, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स का काम करते हैं तो आपको ये सामान आपके पास होनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।